Assalamu alaikum everyone. My name is Gulizara, here with a new session for you guys. Today we have here Shazra Saeed. I hope I'm taking your name right. Shazra, right? Yeah. Okay. Yes, Shazra, yes. Saeed, Sobia Falak and Nida Samad. So our today's session with these guys, okay, so aap logon ko to pehle pata chal chuka hoga ki these are the qualifiers for our CSS 2020 examination that incidentally has one of the worst passing ratios in the previous years. Ab is worst passing ratio ke under, these guys have managed to literally make history. Right here we have Sobia Falak, who has scored 25th overall and is the first female officer to make it to the academy, to make it to Pakistan Administrative Services from Okada in history. And that is a big, big thing. And then we have Nida Saman. And Nida, I was looking at your qualifications and they are frankly intimidating. Very intimidating. But then again, main ye dekh rahi hu ki aapne jo hai wo jin jagahon se aapne jo hai wo padha hai, they are very mainstream. ठीक है, तो दैट एज एन एलिमेंट ऑफ अपनाइयत, ठीक है, टू द पीपल हु आर ट्राइंग टू गो टुवर्ड्स द सीएसएस एग्जाम. एंड देन वी हैव शजरा, हु आल्सो हैज सम एक्सपीरियंस इन लॉ एंड हर होम टाउन इज चूनिया कसूर. ठीक है, सो राइट नाउ व्हाट वी हैव हियर इज दिस वेरी नाइस ट्रेंड विच शोज अप के आपके पास जो है वो पिछले दो सालों में ये ट्रेंड था कि फॉरेन ग्रेजुएट्स हैं वो दे वर at the forefront, but right now you can see ke University College Lahore, all right, Sargodha University, Hazari University, KPK, that is for Nida. And I think this is very good. This sends a positive sign ke you do not need to be a part of the high class institutions, you can also be a part of the mainstream ones and yet qualify for this exam. So first of all, I'm going to start with Shazra. Assalamualaikum Shazra, how are you? How does it feel? Waalaikum assalam. I'm good. How are you, Zara? I'm doing great. How does it feel for you? Kaisa lag raha? To be honest, abhi tak to as such koi feeling internalized main kar nahi pa rahi. It feels so surreal aur aise nahi aa raha kuch. अंदर से नहीं, एक्सेप्टेंस आ रही कि ये हो गया. एक्सेप्टेंस नहीं आ रही है, ठीक है. ऑलराइट. सो इसको आम अल्फाज में फॉर दोस हु आर वाचिंग इसको कहते हैं इंपोस्टर सिंड्रोम. एंड दिस इज वेरी कॉमन फॉर पीपल हु आर सक्सेसफुल. ठीक है. अच्छा शजरा, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल अस अ बिट अबाउट योरसेल्फ. शी हैज क्वालिफाइड एट द 55th पोजीशन, ठीक है, इन पाकिस्तान. ओवरऑल शी हैज बीन एलोकेटेड टू पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज. फर्स्ट ऑफ ऑल congratulations on a job well done. And number second, since you are a woman, okay, and we know that bureaucracy ke andar jo hai wo ek male oriented hierarchy hoti hai, so you're going to go like almost deep into the lion's den, okay, so how are you going to do that? How are you going to plan your way out forward, okay? And after you answer this question, we are going to be talking about how did you prepare for the exam and what subjects gave you a bit of trouble. Okay, this is me explaining the layout to you guys. Okay, yeah. So let's start with Shazra. So all right, so beginning with how I plan with to go about this, I believe ki mera jo बचपन से सारा ब्रॉट अप और सारा वो चलता रहा है ना, वो इट वाज समवट इस तरह से ही इसी चीज के अराउंड रिवॉल्व करता रहा है कि ये मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है और इसमें हमने कैसे सरवाइव करना है, रादर कैसे सरवाइव करके आगे भी जाना है, ठीक है, एक्सेल भी करना है, सिर्फ सरवाइव नहीं करना. तो बीइंग अ लॉयर मायसेल्फ, लॉ जो है वो बहुत ज्यादा मेल डोमिनेटेड है. लॉ में तो बिल्कुल फ्रैक्शन ऑफ बहुत छोटी फ्रैक्शन है जो औरतों की है, ब्यूरोक्रेसी से भी कम है. तो लॉ में सरवाइव किया वो इसीलिए किया क्योंकि वहां पे एक था हमेशा से कि औरतों के लिए करना है कुछ, और खुद क्योंकि हम औरतें तो हमने इस चीज को अपने लिए एक लिमिटेशन नहीं बनने देना, बल्कि इस चीज को एज अ पावर यूज करना है और बताना है कि वी आर नॉट एनी लेस देन यू नो द अदर जेंडर. तो उसके बाद आई बिलोंग टू चूनिया. आपको पता है जो छोटे शहर होते हैं उसमें जरा सोसाइटी ज्यादा कंजर्वेटिव होती है, और
जी तो मेरी अपनी घर में वी आर ओनली फोर सिस्टर्स, तो कोई भाई नहीं है, तो उसमें भी एक चीज था कि मतलब इस चीज को हमने कवर करना है और इस चीज को अपनी वीकनेस नहीं बनने देना. तो मेरा ख्याल है कि शुरू से वो स्ट्रेंथ हम अपने अंदर लेके चले हैं, हमारे पेरेंट्स ने हमारे अंदर इनकल्केट की, और फिर बाकी जो प्रोफेशन चूज किया, इवेंचुअली सिविल सर्विस में लैंड की, तो उसमें मेरा ख्याल है ये सारी चीजें जो थी वो शुरू से चलती आई, और इस वजह से एंड पे आगे आई डोंट सी के ऐसा इतना बड़ा चैलेंज होगा मेरे लिए, लेकिन ऑब्वियसली जो प्रॉब्लम्स आएंगी उनको वी आर रेडी टू फेस इट. नहीं इंशाल्लाह इंशाल्लाह भी आई हैव पर्सनली हाई होप्स ऑफ यू, एंड इट वाज वेरी रिलेटेबल क्योंकि आई माय सेल्फ हैव टू डॉटर्स. ठीक है, सो आई डू फील दैट के पेरेंट्स शुड बी एबल टू इनकल्केट दिस इनटू देयर डॉटर्स दैट दे आर नॉट लेसर, नाइदर आर दे मोर. दे व्हाटएवर सेट्स देम अपार्ट इज देयर हार्ड वर्क, एंड यू हैव डन दैट. So, let us move on to Nida Saman. Nida, I'm going to give a brief introduction for you. She is the one that I was mentioning ki inki qualifications bahut tremendous hai. She is a BSc double math plus physics from Hazara University, KPK. And she is a MPhil in business administration in HRM. She's also a master's in political science from Sargodha University. She has scored first all over Azad Jammu and Kashmir and has the 44th position overall. Okay, so first of all, congratulations, Nida. I hope you can hear me. Yes, ma'am, I'm hearing you. Thank you so Please, much. First of all, don't call me ma'am. I will be calling you ma'am in a few months or so. Thank you so much. आपके इनवाइट करने का, बिकॉज आई फाउंड दिस प्लेटफॉर्म कि यहाँ पर हम इस तरह से बात कर सकें वुमेन एम्पावरमेंट पर, और जो आने वाली हमारी यूथ है, अपकमिंग पीपल हु आर एस्पायरिंग फॉर सीएसएस और एनी अदर एग्जाम, हम उनके लिए एक मोटिवेटिंग फैक्टर बन सकें. एज आपने काफी डिटेल इंट्रोडक्शन करवाया, मेरा जो बैकग्राउंड है, आई यूज टू लिव इन वेरियस सिटीज, और डिग्रीज और एजुकेशन के परस्पेक्टिव से भी काफी हेट्रोजीनियस सा बैकग्राउंड था, एंड दैट्स वाई एक वो हेट्रोजीनियस पीपल से इंटरेक्ट करते हुए आई फाउंड इट के सिविल सर्विसेज इज वन ऑफ द बेस्ट प्लेटफॉर्म के जहाँ पर आप इजीली एंड डीप ग्रास रूट लेवल तक जाके जो कॉमन पीपल हैं, यू कैन इंटरेक्ट विद देम, यू कैन सॉल्व देयर प्रॉब्लम्स, स्पेशली वो क्लासेस और वो कैडर्स के जिनको आपकी हेल्प की काफी जरूरत होती है, दे डोंट हैव रेफरेंसेस, दे डोंट हैव इकोनॉमिकल पावर, तो उनके लिए एक काफी मोटिवेटिंग फैक्टर बन सकता है. So I found this platform जिसमें meritocracy से ज़्यादा और कोई चीज़ नहीं, and I'm here because I belong to a family where there is no bureaucrat, there is no CSP, दूर दूर तक, even that before preparing for interview process I did not even know what CSP means. So मैंने यहाँ पर आपने learn किया. That is relatable. Exactly. So इंटरव्यू में भी उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने भी उनको यही बताया कि आई डिड नॉट इवन न्यू दैट व्हाट सीएसपी मीन एंड सीएसए चीज क्या है, सब सीएसए करते थे. सो ऐसा कोई बैकग्राउंड नहीं था. हाँ ये था कि एजुकेशन के परस्पेक्टिव से माय मदर इज अ गवर्नमेंट टीचर एंड शी वाज द मोटिवेटिंग फैक्टर बिहाइंड मी कि एजुकेशन में एक्सेल करना है, एंड लाइक शजरा आई हैव आल्सो नो ब्रदर, वी आर थ्री सिस्टर्स एंड वी स्ट्रगल फ्रॉम वेरी फर्स्ट till our this end of the this journey. So education is the best tool to excel yourself for women or for any other else. Nida, you have were very articulate and very passionate about this, and it really shows. It shows because sab kuch log lip service karte hain, lekin yours is hopefully not lip service. It really shows. So now I'm going to move on to Shobhya. Theek hai, acha ji, Shobhya is the first female in history ever to make it to any kind of civil services from Okada. I mean, this is kind of unbelievable ke Okada mein se you have your first CSP officer, and she hasn't scored low. No, she has scored 25th overall, and she has made it to the Pakistan Administrative Services. She's an MPhil in clinical psychology. And हम उनसे ये जरूर पूछेंगे कि कैसा फील हो रहा है एज द फर्स्ट फीमेल इन ओकाड़ा टू मेक अ ह्यूज ह्यूज हिस्ट्री.
Thank you so much for inviting me on this platform. And first of all, I would like to congratulate all of the candidates who have passed CSS 2020. And I would like to congratulate Shazra and Nida because main ko personally bhi jaanti hu aur mera bahut during interview preparation mera bahut acha time guzra hai inke sath Shazra ke sath bhi aur Nida ke sath bhi aur Shazra ke sath to baqaida mera group tha hamara psychological interview hamara final interview ek hi din tha तो वो हमारा बड़ा क्वालिटी टाइम गुजरा और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने जो वो टाइम गुजारा उसमें एक दूसरे की सपोर्ट बने रहे तो वो एक बड़ा ना वहीं से हमारे दरमियान एक पॉजिटिव पॉजिटिविटी और एक कनेक्टिविटी डेवलप हो गई थी और उसके अलावा आई एम फीलिंग वेरी हैप्पी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला का बहुत करम है कि मैं आज यहाँ पर बैठी हूँ इस प्लेटफॉर्म पर और मेरे लिए मुझसे ज्यादा ये मुझे लगता है कि मेरी फैमिली की अचीवमेंट है मेरे पेरेंट्स की मेरे बहन भाइयों की मेरी एक्सटेंडेड फैमिली की उनकी अचीवमेंट ज्यादा है बिकॉज दे सपोर्टेड मी थ्रू आउट एंड दे इन्वेस्टेड इन माई एजुकेशन एंड और यही मेरा मैसेज है तमाम खवातीन को तमाम माओं को कि वो अपने बच्चों की एजुकेशन पर इन्वेस्ट तो कर रहे हैं बट वो अपनी बेटियों की एजुकेशन पर जरूर इन्वेस्ट करें तो जो एजुकेशन पे खर्च करना है दैट इज बेसिकली इन्वेस्टमेंट ये लाइबिलिटी नहीं है ये इन्वेस्टमेंट है तो ये इसका डिफरेंस समझना बहुत ज्यादा जरूरी है और आज उनकी ही वजह से ही मैं एक यहाँ पर पहुंची हूँ और होपफुली और बल्कि वो मेरी वजह से प्राउड फील करें बल्कि पूरा सिटी यहाँ पर मतलब मुझे बड़ी खुशी हुई मैं यहाँ पर रिजल्ट के बाद यहाँ आई हूँ अभी मैं करंटली उकाड़ा में ही हूँ तो यहाँ पर सब लोग मुबारकबाद देने आ रहे हैं तो एक बड़ी खुशी होती है और कि भई हमारे सिटी की लड़की है हमारे डिस्ट्रिक्ट की यहाँ पे जो है फीमेल और कोई भी नहीं है यहाँ से जो वो भी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जाए तो ये एक अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बहुत करम है बहुत ज्यादा और सबकी दुआएं हैं और जिन्होंने भी सपोर्ट किया मुझे मेरी फ्रेंड्स हैं और मेरी फैमिली है और कितने ही लोग ऐसे हैं जिनको मैं लाइफ में एक बार मिली होंगी लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट दे वर वेरी सिंसियर और उन्होंने मुझे दुआएं दी और मुझे लगता है कि मेरी मेहनत के साथ साथ मैंने दुआएं ज्यादा इकट्ठी की हैं तो बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप ना दुआएं लें ज्यादा से ज्यादा सही सही तो एक तो आप जिस तरह बता रहे हैं कि आपको इलाके के लोग मुबारकबाद देने आ रहे हैं फाइवर इन Okada आई वुड बी रियली एक्साइटेड I told you beforehand कि I am married in Okada and when I was like okay ये तो अपना ही बंदा है यार this is so good तो वो literally everyone who is from Okada and who is associated with CSS or wants to do CSS is going to be a bit inspired क्योंकि ये भी Okada से यार हम भी Okada से it's fine we can do this if she can do this as well so As you all being females, okay, as someone who has almost done the ek tarah ka impossible, okay, it's almost impossible, suna jata hai, kaha jata hai, okay, ek to, number one, I would like to ask you, if you have had any experiences with misogyny in your professional careers before this? Because right now we're talking about how CSS and women empowerment is interrelated. How people who pass this exam can be an inspiration for other women. So I would like to ask you a few instances about some misogynistic incidences that you have had or faced that you believe have shaped your struggle towards becoming a CSP officer. Achha, वैसे personally मुझे लगता है कि मुझे फैमिली की तरफ से इतनी ज्यादा सपोर्ट मिली है मेरे मेरे भाइयों की तरफ से इतनी ज्यादा सपोर्ट थी मुझे पर्सनली कोई चीज ऐसी फेस करनी नहीं पड़ी क्योंकि मैं खुद भी अल्हम्दुलिल्लाह इतनी स्ट्रांग हूँ कि मुझे कभी इस तरह की बातों से कोई फर्क भी नहीं पड़ा और मैं अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह जहां भी गई हूँ तो मुझे मैंने ऐसी चीजों को कभी ना बॉदर ही नहीं किया लेकिन मैं हाँ एक इंस्टेंस जरूर इस मामले में ना बताऊंगी कि व्हेन आई वाज डूइंग बीएस ऑनर्स फ्रॉम पंजाब यूनिवर्सिटी एंड देयर वाज अ रिसर्च प्रोजेक्ट ऑन ट्रांसजेंडर तो ट्रांसजेंडर मतलब कि मैं जब रिसर्च डेटा कलेक्ट करने गई तो वहां मैंने ये चीज फेस की कि मैं उनके जिस जहां पर उनकी रिहाइश थी वहां पर गई डेटा कलेक्ट करने तो पूरे वहां मोहल्ले के लोग बाहर निकल के आ गए भाई आज तो ना कोई बड़ा काम होने वाला है मतलब
दे वर लाइक दिस, और मैं कि भाई अगर एक लड़की हूँ और वहां पर जा रही हूँ तो उनको बड़ा और लग रहा है कि भाई ट्रांसजेंडर के पास ये आखिर करने क्या जा रही है ये लड़की। और जब मैंने उनका इंटरव्यू भी किया तो उन्होंने यहाँ बड़ा एक क्लियर कट सी उन्होंने मुझे बताया कि किस तरह से डिस्क्रिमिनेट किया जाता है यहाँ पर। कि एक ट्रांसजेंडर थी, उन्होंने मुझे बताया कि अगर मैं ही मेल अटायर में बाहर जाती हूँ तो मुझे कोई कुछ नहीं कहता, और यही मैं अगर फीमेल अटायर में बाहर जाती हूँ तो मुझे बच्चा बच्चा तंग करता है। तो यहाँ पर मतलब ये चीज उस टाइम भी मेरे अंदर ये चीज थी कि मतलब कि सिर्फ और सिर्फ आपके अटायर की बेस पर, मतलब इतनी ज्यादा यहाँ पर पेट्रियार्कल सोसाइटी है कि सिर्फ वही इंसान वही है, वहां पर इंसान की वैल्यू नहीं है, वहां पर वैल्यू किस चीज की है कि आपने आप मर्द है या औरत है। तो ये हमसे है और हम लोग ये फेस भी करते आए हैं, और मेरा ख्याल है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस बार तो माशाल्लाह इतनी फीमेल सामने आई है सीएसएस क्लियर किया जिन्होंने, तो हम इंशाल्लाह ये पॉजिटिव चेंज लेकर आएंगे इंशाल्लाह। आई वुड लाइक टू गो टू निदा, और निदा हाउ हैज योर एक्सपीरियंसेस बीइंग अ वुमन शेप्ड योर जर्नी टुवर्ड्स बीइंग अ सीएसपी ऑफिसर? The same question is for Shazra afterwards, and then we are going to talk about what subjects did you find most difficult and what subjects were the most easiest ones, or the standard question, hints and tips and tricks that help you in the exam. Okay, okay. So Nida, what are your experiences that shape your will towards being a CSP officer? First of all, experiences which shaped me to move towards CSS were in order to get prestige, honor, respect, and to serve for the people. And then you also know ke Pakistan, a country like Pakistan, jisme itni highly qualified aapka background ho, you struggled the whole life and end pe aapko uska ek koi proper result na nikle. So you become very parted. So after a very long journey, after giving a gap after my degree completion, I tried to work in various organizations, in private organizations. I taught to students. I worked in colleges. काफी सारी चीजें की, बट आफ्टर ऑल आई फाउंड के आई डू नॉट डिजर्व ऑल दिस व्हाट आई एम डूइंग। आई वांट टू डू समथिंग एल्स जिसका होराइजन काफी ब्रॉडर हो। बिकॉज जो ये अभी सोबिया ने बात की ट्रांसजेंडर वाली बात, ये चीज मुझे भी काफी जगह पर क्लिक करती थी, बिकॉज मैंने एमफिल किया है एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से। वो यूनिवर्सिटी है मरी रोड पर, और वो मरी रोड इज फेमस फॉर ट्रांसजेंडर्स। ये काफी नॉवेल्स में भी इस चीज का जिक्र है। और मेरा डिपार्टमेंट था लेफ्ट साइड ऑफ मरी रोड और मेरा हॉस्टल था राइट साइड ऑफ मरी रोड। आई यूज्ड टू वॉक फॉर 15 टू 20 मिनट्स फ्रॉम हॉस्टल टू यूनिवर्सिटी। तो वहां पर डेली मॉर्निंग में भी इवनिंग में भी मुझे ऐसे केसेस मिलते थे, दिखते थे, और वो देखकर अपने माशरे का एक बहुत भयानक चेहरा जब नजर आता था तो अंदर से एक वो चीज का एहसास होता कि हमारे पास तो नॉलेज है, हमारे पास एजुकेशन है, रिसोर्सेज हैं, वी बिलोंग टू एटलीस्ट मिडिल क्लास को तो बिलोंग करते हैं, लेकिन ये लोग ये, और उसके अलावा जो जो चाइल्ड वहां पर लेबर होती थी वो भी काफी वहां पर एक वो गढ़ का, इट वॉज लाइक अ सेंटर रावलपिंडी का, तो बैगरी का भी, वहां से एक चीज मेरे माइंड में काफी क्लिक करती थी। खैर बहरहाल कंक्लूडिंग माय रिमार्क्स, ये सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप, कोई एक फैक्टर नहीं होता आप किसी एक चीज को अचीव करने के लिए जब स्टार्ट देते हैं, अ नंबर ऑफ फैक्टर्स उसके पीछे इन्वॉल्व। तो सम अप करके ये सारी सम अप हुई, जब एंड पे कोई रिजल्ट नहीं निकला देन आई रियलाइज कि दिस इज द टाइम बिफोर इट्स टू लेट, तो उसको स्टार्ट करना चाहिए, बिकॉज FPSC की जो ट्रांसपेरेंसी है उस पर तो कोई शक था ही नहीं। और हम हमेशा से सुनते आए थे, बुक्स में भी पढ़ा था, कुदरतुल्ला शाहब की किताब में भी लिखा कि, और CSS ऐसा है कि जहां पर आप एक लेमैन है, एक सिंपल आदमी है, सिंपल BA करके, इफ यू हैव द गट्स, इफ यू हैव द क्रेडिबिलिटी, हार्डवर्क करके आप बहुत ही कम अरसे में यू कैन डू वट एवर यू एस्पायर और वट एवर यू एम। सो यहाँ से एक वो स्टार्ट हुआ इस जर्नी का। Say, okay, all right, so I'll come to Shazra. Shazra has some experience in the field of law, okay? And that is, as we know, much like bureaucracy, that is a male-dominated field. So since we're talking about women empowerment and CSS,
So have you had any experiences in life being four sisters? I'm pretty sure that you must have faced some kind of haw-high from society. So, well, do you feel that was that a major driving factor, or was it your own ambition ki kuch banna hai, ya it was a need to better your circumstances, or a combination of all these? अगर मैं एक लाइन में कहूँ फिर तो यही कहूंगी कि इट वॉज बेसिकली कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल थिंग्स. लेकिन शुरू से ये चीज जो थी वो देखी थी, क्योंकि ऑब्वियसली हॉ हाई वाली बात जो आपने की है कि फैमिली में चार बहनें थी और लड़का कोई नहीं था, तो ओ हो वो बेचारी वाली फीलिंग, और अच्छा कोई बात नहीं, और इतना पेरेंट्स को भी इस तरह लोग देखते थे, चलो कोई बात नहीं ये ही बेटे हैं. तो वो था कि अच्छा हम लोग मतलब वी आर काइंड ऑफ लेसर जो है हम सोसाइटी में हैं. तो लेकिन ये कि उसके बरअक्स मेरे जो अपने पेरेंट्स थे उन लोगों ने हमेशा से हमें कभी इस तरह का ना हमारे ब्रॉटअप में कोई फर्क किया, ना हमें जो अपॉर्चुनिटीज दी, ना उसके बाद ना हमें जो एम्पावरमेंट, बेसिकली कॉन्फिडेंस जो है वो आपके पेरेंट्स आपके अंदर इंकल्केट करते हैं. तो माई फादर ही बेसिकली थॉट के मुझे सीएसएस करना चाहिए. उन्होंने ये आइडिया मुझे दिया था, लेकिन उसके बाद मैंने खुद इस पे सोचा और मुझे वाकई फील हुआ कि शायद यही वो जरिया है जिससे मैं असल में ये बेचारी वाली अप्रोच जो है उसको ऑल टुगेदर चेंज कर सकती हूँ. तो लॉ में जब मैं गई तो तब भी बहुत सारे इस तरह के क्वेश्चन मार्क्स थे कि अच्छा लड़की ने लॉ कर लिया. हालांकि आई बिलोंग टू अ फैमिली जिसमें बहुत सारे लॉयर्स हैं, rather I am the third generation of lawyers in my family. फिर भी जब मैं लॉ में गई तो आई wasn't taken that seriously. हालांकि सारे आपके जो पीयर्स और कॉलीग्स होते हैं they are all educated lawyers हैं, यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं, वो इस तरह के बाकी मैसेज की तरह अनएजुकेटेड नहीं है. लेकिन फिर भी वहां पे भी औरतों को ऑब्जेक्टिफाई किया जाता है, उनको बिल्कुल सीरियसली नहीं लिया जाता, उनका व्यू पॉइंट जो है वो इट्स नॉट दैट इम्पोर्टेंट एज दैट ऑफ अ मैन. तो उसमें ये चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं. और फिर जब आप इस तरह की कोई अचीवमेंट, क्योंकि हमारी सोसाइटी में ये चीज है, अगर चाहे हम इसको एक्सेप्ट करें या ना करें, कि सीएसएस एक बहुत बड़ी चीज है और जिसने सीएसएस कर लिया शायद, हाँ ठीक है, तो वो उसमें फिर ये था कि जब सीएसएस कर लिया तो वो बिल्कुल अप्रोच एक चेंज हो जाती है लोगों की. रिटन के बाद से ही लोगों की अप्रोच चेंज होनी शुरू हो गई कि अच्छा आप ये बेचारी नहीं हैं. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. ओके सो वी हैव रैप्ड दैट पार्ट अप. सबसे ज्यादा मुश्किल सब्जेक्ट स्वजवा को कौन सा लगा, फिर सोबिया को कौन सा लगा, फिर निता को कौन सा लगा? सबसे ज्यादा मुश्किल सब्जेक्ट आई थिंक इंटरनेशनल रिलेशंस का पेपर वन थोड़ा मुझे मुश्किल लगा था. आई रिमेम्बर उसके मुताबिक 2020 में तो मतलब एवरीवन वाज लाइक ओके यार ये क्या आ गया. एंड जो आया के मुताबिक पेपर के अलावा जो था उसका सिलेबस जो था पेपर वन का वो थोड़ा मतलब थोड़ा नया था, थोड़ा डिफरेंट था, डिफरेंट फ्रॉम व्हाट आई हैड ऑलरेडी स्टडीड. बाकी सब्जेक्ट्स जो थे उनमें थोड़ी बहुत आपको पता होता है और थोड़ा बैकग्राउंड होता है, तो आप यू नो यू बिल्ड अप ऑन दैट. लेकिन आईआर वाज टोटली न्यू, तो उसमें थोड़ा मुझे मुश्किल लगा, ग्रेजुअली इट बिकेम इजीयर. ठीक है, तो I would like to know, ठीक है, and this question is applying for the rest of the participants as well, कि आप लोगों के combinations क्या थे? कि ये सवाल भी बहुत major सवाल होता है कि combinations क्या रखे थे. So शजरा आपके combinations क्या थे? अच्छा IR था, उसके बाद मेरा gender studies था, US history था, criminology था, and I had Punjabi. ओके पंजाबी, ठीक है. सो इन सब में से सबसे ज्यादा टफ जो है वो आपको कौन सा लगा? सबसे ज्यादा टफ आईआर लगा. ओके ठीक है, एंड व्हाट वाज योर स्ट्रेटजी टू गो अबाउट इट? मतलब एक स्ट्रेटजी होती है ना कि आपने किस तरह पढ़ा, उसको क्या किया, मतलब
obviously everyone has a different strategy. So did Absolutely. You go with notes making, or were you more oriented towards cramming, which I am pretty sure you're not? Yeah. Or were you more interested in absorbing the knowledge and then putting it into your own words? Absolutely. Cramming is something that I am not able to do even if I try. So तो क्रैमिंग मेरे से होती नहीं है, वो बिल्कुल मेरे दैट्स यू नो वो मेरी चीज ही नहीं है करने वाली. Okay, उसके बाद ये था कि आईआर में आई हैड अ फ्रेंड थ्रू आउट सीएसएस जर्नी. मेरे बहुत से फ्रेंड्स और इवन इंटरव्यू के टाइम पे निदा एंड सोबिया वर रियली हेल्पफुल. बाकी लोग भी okay. बहुत हेल्पफुल थे. उससे पहले रिटन के टाइम पर भी आई हैड अ फ्यू फ्रेंड्स जिन लोगों ने ऑलरेडी क्वालिफाई किया था या दोज हु वर प्रिपेयरिंग, तो दे वर आल्सो हेल्पफुल. हालांकि ओवरऑल एक फॉर एन आउटसाइडर ये कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है और इसमें हमें लगता है कि बहुत कट थ्रोट कॉम्पिटिशन होगा और एक दूसरे को काटने के लिए सारे लगे होंगे, लेकिन सरप्राइजिंगली ये इतना अच्छा और इतना पॉजिटिव एक्सपीरियंस रहा है कि पीपल वर सो सपोर्टिव ऑफ ईच अदर. और जो सबसे ज्यादा सपोर्टिव थे मेरे ख्याल में वो सबसे ज्यादा ऊपर भी पहुंचे हैं. तो ये एक बहुत ज्यादा बड़ा लेसन है हमारे सबके लिए. ये सबने अपना अपना नसीब लेना. Yeah. सही सही. तो इसका मतलब है कि कट थ्रोट होने से जो है वो कोई खास फायदा नहीं है. नहीं नहीं सो सही सही. सो सोबिया आपके कॉम्बिनेशंस क्या थे एंड व्हाट सब्जेक्ट डिड यू फाइंड द टफेस्ट एंड व्हाट वाज योर स्ट्रेटजी टू कोप विद दैट? ओके, मेरे सब्जेक्ट्स ऑलमोस्ट शजरा जैसे थे. जैसे इन्होंने बताया कि इंटरनेशनल रिलेशंस था मेरा, यूएस हिस्ट्री, साइकोलॉजी, क्रिमिनोलॉजी एंड जेंडर स्टडीज. तो जैसे शजरा बता रही है कि इंटरनेशनल रिलेशंस, यस इंटरनेशनल रिलेशंस वाज वेरी टफ फॉर मी और इसको चूज करने का एक डिसीजन लेना भी मेरे लिए एक बड़ा चैलेंजिंग था. उस आपको पता है कि एक पेट कॉम्बिनेशन बताते हैं कि अच्छा आप ये रख लें, आप पॉलिटिकल साइंस रख लें, आप ये रख लें अगर आप कहीं भी जाते हैं. लेकिन ये क्वेश्चन ना मुझसे अभी भी बहुत लोग पूछ रहे हैं और मैं सबको यहाँ इसके बारे में खास चीज बताना चाहूंगी कि आई वाज द वन जिसने 2 to 3 months सिर्फ सब्जेक्ट सिलेक्शन में लगाए थे, ओनली फॉर सब्जेक्ट सिलेक्शन. मैं सबका सिलेबस गो थ्रू किया कि कौन से सब्जेक्ट का क्या सिलेबस है. फिर मुझे बताया गया कि पॉलिटिकल साइंस में मार्क्स ज्यादा आते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस में मार्क्स कम आते हैं, तो यू शुड गो फॉर पॉलिटिकल साइंस. बट मैंने जब दोनों का सिलेबस कंपेयर किया तो आई वाज मोर इंटरेस्टेड इन इंटरनेशनल रिलेशंस. मैंने कहा कि जब जिस सब्जेक्ट पे मुझे इंटरेस्ट होगा तो उसको मैं खुद ही अच्छा बना लूंगी. मेरे लिए कोई स्कोरिंग, लो स्कोरिंग और हाई स्कोरिंग चीज नहीं थी. मैं ये चीज मतलब मुझे हमेशा से शौक रहा कि कोई चीज चैलेंजिंग होनी चाहिए. मैंने कहा कि मैं ये चीज प्रूफ करके दिखाऊंगी कि कोई स्कोरिंग, लो स्कोरिंग, हाई स्कोरिंग नहीं होते. इट्स यू हु मेक द सब्जेक्ट स्कोरिंग और हाई लो स्कोरिंग और नॉट स्कोरिंग. ठीक है ठीक है. सो वन मोर थिंग, व्हेन यू वर अटेम्प्टिंग दिस पर्टिकुलर एग्जाम, व्हाट इज वन थिंग दैट यू बिलीव दैट यू डिड इन दिस पेपर पर्टिकुलरली आईआर? ऐसा क्या किया आपने दैट यू आर प्रीटी श्योर कि इट वुड मेक योर एग्जाम स्टैंड आउट, योर पेपर स्टैंड आउट फ्रॉम द रेस्ट? अच्छा, सबसे पहली चीज तो ये कि मेरा सबसे पहला फोकस था कि थ्योरीज जो है ना वो मेरी फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए. आईआर की थ्योरीज, अगर आपको आईआर की थ्योरीज आती है ना तो आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकती हैं. एंड कैन यू बिलीव आईआर के जब पेपर्स आया, इवन आईआर का पेपर 2 सब लोग बहुत मुश्किल कह रहे थे, बट अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं पेपर देखा तो एक बार तो मुझे भी लगा कि है थोड़ा सा मुश्किल. और बिलीव मी उसके बाद कुछ मिनट्स के बाद मुझे लगा अच्छा मुझे चूज करना मुश्किल हो गया मैं कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करूं. और उसके अलावा ये था कि अगर आपको थ्योरीज आती हैं आप अप्लाई कर लेते हो. अब सबको थ्योरीज की एप्लीकेशन नहीं आती, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क होता है थ्योरीज की एप्लीकेशन में. और इसमें मैंने हेनरी नाउ की बुक फॉलो की. एंड कैन यू इमेजिन, वो मुझे एग्जाम से कुछ 10 to 15 days पहले पता चला उस बुक का और मैंने वो 2-3 दिन में पूरी बुक पढ़ डाली कि आखिर इस बुक में ऐसा क्या है. तो वो
आपके लिए वो वाली बात सही हुई ना, स्टिच इन टाइम सेव्स नाइन वाली बात होगी ना? उसमें थियरीज को अप्लाई करने का बड़ा अच्छा तरीका बताया हुआ है कि आपने डिफरेंट लेवल्स ऑफ एनालिसिस करने हैं, सिस्टेमिक लेवल, डोमेस्टिक लेवल, ये आपने लेवल ऑफ एनालिसिस अगर आप करते हैं तो वो आपका बड़ा अच्छा क्रिटिकल एनालिसिस हो जाता है. और उसके अलावा मैंने मैप्स मैंने बहुत बनाए हैं आईआर के पेपर में. ओके, So basically you're recommending Henry now, okay, for learning how to apply theories, okay, practical exactly. or theoretical application, and number two, okay. maps, okay, maps to hame ye kaha jata na ki maps aap pe banane jo marzi ho jaye, okay, if it is necessary to banaye, lekin ye baat bhi redundant hogi ki na ki aapne map zaruri banane hai, okay, sometimes you can attempt a question without a map as well, but IR mein map ke bagair sawal solve karna is pretty silly to think of. अच्छा जी, सो नेदा, व्हाट वर योर कॉम्बिनेशंस? आई एम गेसिंग इट सिंस आप सारे एक ही तरह के थे तो थोड़ा डिफरेंस नहीं होगा. मेरे डिफरेंट थे, ऑलमोस्ट सारे ही डिफरेंट थे. आई हैड पॉलिटिकल साइंस, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, इंडो पाक हिस्ट्री, सोशियोलॉजी एंड बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन. सो दिस इज अ वेरी इक्लेक्टिक कंसिडरिंग कि आपने पहले बताया था कि आपकी एजुकेशन जो है वो बड़ी फ्रेगमेंटेड लेकिन एक होलिस्टिक सी रही है. तो आई थिंक यू आर ऑलरेडी क्वालिफाइड, मास्टर्स और बैचलर्स आपने किया हुआ है, ठीक है, एमफिल भी आई गेस जो है वो आपका है, तो इट वुड बी वेरी इजी फॉर यू बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में. इट वुड बी वेरी इजी फॉर यू टू हैव अ होल स्कोप. एंड इंटरेस्टिंगली आप अभी अगला जो क्वेश्चन करने जा रही हैं कि सबसे फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा था, वो मेरा पॉलिटिकल साइंस बन गया आफ्टर प्रिपेयरिंग फॉर सीएसएस. एंड दिस वाज अ ड्राइव के आई अप्लाइड फॉर मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस. मैंने कहा कि एक दो और एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे तो इजीली आई कैन हैव दैट डिग्री टू. सो दैट इज दैट मास्टर्स ऑन इट्स प्रोसेस. दिस इज वेरी स्मार्ट, वेरी स्मार्ट. I would say this is very smart. In fact, I myself am thinking of getting a master's in political science because why not? अभी तो आजकल वेले घर ही बैठे हैं तो यही काम करेंगे इंशाल्लाह. Okay, so आप लोगों को तैयारी करने में कितना time लगा? Shazra, Sophia and Nida, बारी बारी से हम बताएं कितना time लगा तैयारी करने में? तैयारी करने का time जो था ना वो बहुत fragmented था क्योंकि पहले ग्रेजुएशन के बाद ही इज हैविंग इंक्विजिशन. तो से हेलो हेलो हाय हाय. मैंने तो अपने बच्चे बंद किए हुए उनके नानों के पास तो अभी तक जेल ब्रेक करके वो बाहर नहीं आए. तो इज ही योर नेफ्यू? यस, ही इज माय नेफ्यू. जब तक दिखा नहीं देती उसे जाना नहीं था. सो आई इट्स ओके इट्स परफेक्टली फाइन, परफेक्टली फाइन. अच्छा, सो शजरा, क्या आप बता रहे थे कि कितना टाइम लगा आपको? फ्रेगमेंटेड यू वर सेइंग के मतलब कि कोई स्ट्रेट पाथ नहीं था कि आपने वो मुस्तकिल एक तरह का टाइम लगा है. बिल्कुल ऐसे नहीं था. आई स्टार्टेड ऑफ विद इंग्लिश एसे क्योंकि मुझे सबने कहा था कि इंग्लिश एसे इज द ट्रिकिस्ट बिट इन सीएसएस. तो मैंने इंग्लिश एसे के लिए एक जगह ज्वाइन की, वहां से मैंने एसे पढ़ना शुरू किया. फिर वो जो 2 महीने का सेशन था उसमें मैंने सिर्फ एसे पढ़ा. उसके बाद मैं आईआर पे आई और फिर मैंने सिर्फ आईआर पढ़ा थोड़ा टाइम. और उसके बाद जो एंड के 3-4 मंथ्स थे उसके अंदर फिर मैंने बाकी सारा खत्म किया. तो ये दिस इज अ वेरी नाइस अप्रोच एक्चुअली क्योंकि आपने अपने आप को बर्डन किए बगैर एक ही सब्जेक्ट के ऊपर एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए फोकस किया एंड देन यू मेड श्योर कि आपके पास थोड़ा सा अनवाइंडिंग टाइम हो एंड देन यू वेंट फॉर द नेक्स्ट which actually absorbs helps you absorbs a lot of knowledge. I think this is a very very nice way. That's true. यहाँ पे मैं एक और चीज छोटी सी मेंशन कर देती हूँ कि CSS में एक ये कॉन्सेप्ट है कि हमें लोग बताते हैं कि जी हमारे फलाने ने CSS किया, वो तो जी सुबह बैठता था और उसने CSS किया, वो सारी रात बैठता था एंड ऑल. तो वो चीज नहीं की मैंने. मतलब टाइम थोड़ा ज्यादा लिया, 6-7 months लिए, लेकिन ये कि उसमें फिर ये था कि इस तरह नहीं था कि बस जब बैठे हैं पढ़ने के लिए तो बस 6 महीने बिल्कुल पढ़ा है और कुछ नहीं किया. ऑब्वियसली आपको अपनी सोशल एक्टिविटीज और बाकी सारी चीजें कट डाउन करनी पड़ती हैं, लेकिन ये कि आप अपने आप को छोटे छोटे ब्रीदर्स दें जिससे आप फ्रेश होते रहें. अब फॉर इंस्टेंस मैं 2-3 दिन पढ़ती थी तो चौथे दिन आई हैड टू हैव
hang out with my friends or something, कोई आपको fresh करने के लिए बिल्कुल आप burn out हो जाओगे तो फिर ना आप पढ़ ही नहीं सकते क्योंकि आपके दिमाग की नहीं exactly yes. This is very important ये समझना कि burn out जो है वो that is a factor behind के आपके बच्चे जो है पाकिस्तान में बेसिकली इन यूनिवर्सिटीज इन कॉलेजेस दे हैवंट बीन डूइंग एज गुड एज दे शुड हैव क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा है बहुत प्रेशर है ओके सो सोबिया आप बताएं आपको कितना टाइम लगा तैयारी करने में टाइम सीएसएस की तैयारी जब मैंने स्टार्ट की तो उसमें बेसिकली मुझे ये था I think she got disconnected. So we will wait for her to come back. Or Nida, आपको कितना time लगा? I think आपको इतना ज़्यादा नहीं लगा ना? इतना ज़्यादा नहीं लगा. I started my preparation from 15 July. First day था मेरे. Prepared for written in here in Sialkot. और interview की preparation के लिए then I went to KIPS and other platforms as well. तो 15 जुलाई मेरा फर्स्ट डे था और आपको पता है कि 12 फरवरी को हमारा एग्जाम था सो इट्स ऑलमोस्ट 6.5 months entirely उससे पहले आई डिड नॉट इवन ट्राई आई डिड नॉट इवन रीड न्यूज़पेपर और आई डिड नॉट इवन गो थ्रू द सिलेबस जो भी था यहीं से स्टार्ट हुआ हाँ एक चीज मेंशन करूंगी कि ऐसा नहीं है कि सीएसएस नहीं हो सकता कम टाइम में हो सकता है लेकिन आपकी जो रीडिंग हैबिट है एक्स्ट्रा करिकुलर बुक्स पढ़ना न्यूज देखना या आपके इर्द गिर्द आपके सोशल इश्यूज क्या हैं आपकी कंट्री में क्या चल रहा है एंड व्हाट इज गोइंग ऑल अराउंड द वर्ल्ड इन चीजों का आपको अगर नॉलेज होगा तो आपके लिए इट बिकम्स मोर इजियर फॉर यू कि आप कम से कम टाइम में सीएसएस की प्रिपरेशन कर सकते हैं मेरा ये था कि हमारी फैमिली में हमारा जो एक बैकग्राउंड था वो स्टडीज की तरफ एजुकेशन की तरफ काफी फोकस किया जाता है स्पेशली फॉर गर्ल्स बॉयज का इतना नहीं होता बिकॉज बॉयज थोड़े से केयरलेस से होते हैं उनका ये होता है कि एजुकेशन हो जाएगा करते हैं लेकिन इतना नहीं बट फीमेल्स उनका फोकस ज्यादा एंड लकीली अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैमिली में पेरेंट्स दे आर मोर फोकस्ड अपॉन देयर गर्ल्स स्टडीज सो स्टार्ट से ही वो एक एनवायरमेंट था और मुझे ये था कि मुझे एक तरह का कहते ना दिमाग में कीड़ा हुआ करता था एट नाइन्थ क्लास से ही जो पॉकेट मनी मिलती थी मैं उसको सेव करती थी और मैं कोई ना कोई बुक परचेज करती थी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी को लेकर सो उन बुक्स में एक्सपीडिशंस होती थी लाइक नसीम हिजाजी की बुक्स मैंने एट्थ क्लास से परचेज करके पढ़ना स्टार्ट की आई हैड द इंटरेस्ट और जो पीटीवी न्यूज पे जो वो लगते थे डिफरेंट पॉलिटिशियंस थे वो डिस्कशंस करते थे बहुत स्टार्टिंग एज में मुझे उनकी बातें समझ नहीं आती थी लेकिन इंटरेस्ट होता था मैं अपने दादा के साथ बैठ के सुनती थी क्योंकि मेरे जो ग्रैंडफादर है उनको इन चीजों में काफी इंटरेस्ट था तो आपके घर का माहौल है वो इसमें काफी हेल्पिंग होता है बुक रीडिंग की हैबिट और न्यूज देखना ये एक काफी फैक्टर रहा कि कम से कम टाइम में प्रिपरेशन हुई एंड सक्सेसफुली एक वो काफी अच्छा चीज साबित हुआ तो सो बेसिकली कल्टीवेटिंग एकेडमिक हैबिट्स is definitely a mark of success or is definitely a hallmark to success if you're going for the CSS exam. So exactly. I think learning how to read a book, learning how to read a newspaper and learning how the world works basically is very, exactly. very important. So ek cheez hai jiske baare mein jo hai wo sab poochte hain. Aur as Shazra said ke essay bahut ट्रिकी होता है सब कहते हैं कैसे इज एक्सट्रीमली ट्रिकी उसके साथ साथ एक और नेमेसिस है जिसका नाम है प्रेस्टी ठीक है सो आई वुड लाइक टू नो कि आप लोगों ने जो है वो क्या तरीकेकार था आपका बेसिकली व्हाटएवर हेल्प यू इन गेटिंग समथिंग आउट ऑफ दिस वेरी ट्रिकी सा पेपर बेसिकली एसे एंड कॉम्पोजिशन सो शजरा पहले तो आप ये बताएं कि आपके कितने मार्क्स थे SMA और उसमें कॉम्पोजिशन अभी DMCs नहीं आई oh yeah I'm so sorry I forgot about that DMCs नहीं आई है ठीक है okay so but it doesn't matter anymore कि DMCs आई है कि नहीं आई है absolutely not it doesn't anymore so let's start with कि प्रेसी जो है वो उसका क्या सीन hi Sobhya's back
ओके सो सोबिया हम बात कर रहे हैं प्रेस्टी के ऊपर कि प्रेस्टी जो है वो कैसे टैकल की, किस तरह किया, ऐसे वो कैसे टैकल किया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी गोइंग टू स्टार्ट विद शजरा एंड देन निदा एंड देन यू. जी अच्छा, तो आई वुड लाइक टू पुट इट आउट देयर कि मैंने ऐसे मैंने सीएसएस अपने सेकंड अटेम्प्ट में पास किया है. इन माय फर्स्ट अटेम्प्ट में आई थिंक लाहौर में शायद कोई 3-4 टीचर्स के पास मैं गई हूँ जिनके पास मैंने ऐसे पढ़ा फर्स्ट अटेम्प्ट में. और इवेंचुअली जब फर्स्ट अटेम्प्ट का रिजल्ट आया तो आई फ्लंक्ड ऐसे, तो जिसके पीछे मैं सबसे ज्यादा भागी थी मैंने वही सब्जेक्ट जो था वो उसमें जो फेल कर लिया. खैर लेकिन ये उसके बाद जब मैंने दूसरी अटेम्प्ट के लिए पढ़ना शुरू किया तो फिर मैंने किसी टीचर के पास गई नहीं एज सच, खुद ही से पढ़ा और खुद ही प्रैक्टिस की. मैंने कहा कि अगर इतने लोगों के पास जाके कोई फायदा नहीं हो रहा तो फिर अगर फायदा होना है तो ऐसे ही हो जाना है. लेकिन सी एस एस का ऐसे जो था वो उसमें कुछ टेक्निकलिटीज थी जो हमने पहले नहीं सीखी हुई थी तो उसको जरा अडोप्ट करने में थोड़ा टाइम लगा आई बिलीव या कुछ इस तरह का कुछ था. लेकिन उसमें ये हुआ कि मुझे थोड़ा ऐसे में प्रॉब्लम आया इनिशियली क्योंकि वो एक सिस्टमैटिक वे में आपने लिखना होता है और वो सारा कुछ उसको थोड़ा लर्न करना जो होता है आप जरूरी होता है कि आप वो टेक्निकलिटीज पर फोकस करें. सही, सही, सही. तो फिर उसके बाद ऐसे को इसी तरह किया कि ऐसे का वही है मैथ्स का जिस तरह कहते हैं कि यू जस्ट प्रैक्टिस, आप लिखने की प्रैक्टिस करो और इवेंचुअली यू गेट देयर. यू गेट इस तरह. और प्रेसी प्रेसी में अल्लाह का शुक्र है मुझे एज सच कोई इशू नहीं था. जब मैंने पहली दूसरी प्रेसेस लिख के दिखाई थी अपने टीचर्स को तो वो उन्होंने तभी कह दिया था कि देयर इज नो प्रॉब्लम इन इट. हाँ जी, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था वो अल्लाह का शुक्र है. ठीक, इसी तरह ठीक हो गया. सही. तो निदा, हाउ डिड यू गो फॉर द एसे एंड द प्रेसी, व्हाट वर योर स्ट्रेटजीज फॉर दैट? एसे एंड प्रेसी के टीचर्स, इनफैक्ट बाकी अदर जो सब्जेक्ट्स थे मेरे असिस्टेंट प्रोफेसर्स थे, एक सर यासिर अब्बास थे, ही इज असिस्टेंट प्रोफेसर इन मरे कॉलेज सियालकोट में, उनके पास गई और उन्होंने एसे की जो मेरी प्रैक्टिस करवाई. ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने जस्ट 6 to 7 एसेज लिखे थे बिकॉज वी स्टार्टेड टू वर्क ऑन एसेज इन द मिड ऑफ नवम्बर. तो साथ साथ वो प्रेसी का पेपर भी करवाते थे, वीक में एक दिन एसे का होता था. तो 6 or 7 एसेज लिखे और अल्टीमेटली जब पेपर आया, एग्जाम आया, उसमें जो सबसे अच्छा मुझे आता था ऐसे वो मैंने आज तक लिखा ही नहीं था. वो क्योंकि करंट अफेयर और पाक अफेयर्स की मैं वो टॉपिक इतनी दफा रिपीटेटिवली वो टेस्ट में दिया था, उस चीज की चेकिंग भी हुई थी, अच्छे से वो आता था, कश्मीर इशू पर था तो मैंने उसको अटेम्प्ट किया. और इन द एग्जाम आई क्रिएटेड दैट एसे बिकॉज जो पहले टीचर ने मुझे जो टेक्निक बता दी थी, जो मेथडोलॉजी बता दी थी, वो कोई भी ऐसे आ जाता हो, अगर आपके माइंड में मटेरियल है, यू हैव द फैक्ट्स एंड फिगर्स, आपके पास कोटेशन है और आप अच्छा कंक्लूड कर सकते हैं तो आपको ट्राई करना चाहिए. मैंने एग्जाम में बैठ के ही ट्राई किया और वो उसमें भी सक्सेसफुल रहा और पीएमएस में भी सक्सेसफुल रहा. और प्रेसी का ये था जो डॉन न्यूज पेपर था वहां से स्टार्ट किया, सिंपल से स्टार्ट नहीं लिया, डॉन न्यूज़पेपर के एडिटोरियल्स और ओपिनियन से स्टार्ट लिया. पहले तो रीड करते ही उनकी लैंग्वेज की समझ नहीं आती थी, पहले दिन ही उसकी प्रेसी मिल गई थी. तो आप सोचें इतने काफी बड़े माइलस्टोन से स्टार्ट उन्होंने किया तो वो ग्रिलिंग वहीं से होते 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 1 month डेली उसकी प्रेसी होती थी तो वो ऑटोमेटिकली चीजें सारी स्ट्रीमलाइन हो गई. स्ट्रीमलाइन हो गई. ठीक है, ठीक है. सो बेसिकली फॉर यू प्रेसी एंड एसे वर अ बिट टफ बट I guess you did manage them pretty well. इतना मुश्किल नहीं था. So, Shobhya, before we lost the connection with you, we were talking about कि कितना time लगा, ठीक है? तो आपने जो है वो कुछ रोशनी डालनी थी, फिर रोशनी गायब हो गई, चली गई. तो कितना time लगा आपको prepare करने में? What were your strategies for that? Also, SC और प्रेसी, जो ऐसे प्रेसी वाला सीन होता है, इसके लिए आपने क्या स्ट्रेटजीज अपनाए एंड हाउ मच डू प्रैक्टिस फॉर दैट? ओके, अच्छा, आई एम सॉरी, वो यहाँ कनेक्शन के इशू हो गए थे इस वजह से वो रोशनी गायब हो गई. ओके, मैं भी दुआएं कर रही हूँ कि अल्लाह प्लीज लाइट ना जाए क्योंकि मेरा वाईफाई बंद हो जाए. अच्छा, तो जहां तक की ड्यूरेशन की बात है
that all depends on you. लेकिन अगर कोई आपको ये कहता है कि हमने जी 15 दिन में तैयारी करके एग्जाम्स दे दिए, हमने एक महीने में तैयारी करके, तो ये इन बातों पे यकीन नहीं करना, बिल्कुल नहीं, नहीं करना, बिल्कुल नहीं करना, ऐसा नहीं होता है, ठीक है? आप 12 सब्जेक्ट्स हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि मैं 12 दिन में तैयारी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ? नेवर नेवर एवर. तो इसके लिए टाइम चाहिए, आपकी डेडिकेशन चाहिए, आपने अपना पेपर दूसरों से डिफरेंट करना है, तो आपके लिए कोई स्ट्रेटेजी भी चाहिए उसके लिए. तो मैंने बेसिकली स्टार्ट किया डॉन न्यूज़पेपर रीड करने से. मैंने मैं करंट अफेयर्स के साथ, मैं बचपन से इतना ज्यादा मेरा नहीं था, मैं टीवी बहुत कम देखती थी, मैं न्यूज तो खैर बिल्कुल भी नहीं सुनने वाला मेरा काम था. तो आई स्टार्टेड रीडिंग डॉन न्यूज़पेपर, और मैंने डॉन न्यूज़पेपर, बिलीव मी, स्टार्ट में मुझे न्यूज़पेपर पढ़ने में 6-6 घंटे लग जाते थे उसको समझने में. लेकिन मैंने मतलब कि पिछले 2018 से मैंने न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर दिया था. फिर उसके बाद मुझे यह था कि मैं उसका एक एडिटोरियल पढ़ूं, उसको बार बार पढ़ूं, और उसको पढ़ने के बाद उसको बंद करके रख दिया और उसको रिप्रोड्यूस करूं, और 80% जो मेरी लैंग्वेज, जो वर्ड्स हैं, वो उस एडिटोरियल वाले ही हों. ये मेरी प्रैक्टिस रही है थ्रू आउट. फिर उसके अलावा आप अगर हर सब्जेक्ट्स का, मैं थोड़ा सा टाइम टेबल के साथ चलने वाली हूँ, मुझसे ना ऐसे रेंडमली चीजें जो है ना वो तैयार नहीं होती. तो मुझे ये होता है कि मैं एक टारगेट सेट करूँ, मैंने उस टारगेट को पूरा करना है. मैंने एक मंथली टारगेट रखा होता था, फिर उसका वीकली टारगेट रखा होता था, और फिर पर डे का भी टारगेट रखा होता था. और जो मेरा पर डे का टारगेट होता था, तो वो मुझे चाहे वो टारगेट चाहे मेरा रात को 9 बजे खत्म हो जाए, वो टारगेट मेरा चाहे सुबह 4 बजे खत्म हो जाए, मैंने वो टारगेट खत्म किए बगैर नहीं सोना. ठीक है, ओके. सो बेसिकली यू हैड ग्रेट विल पावर एंड यू वर वेरी ऑर्गेनाइज्ड, व्हिच इज समथिंग दैट आई एम वेरी मोटिवेटेड ड्रीम. मतलब एक साइकोलॉजिस्ट होने का भी फायदा हो गया मुझे कि मैं अपने आप को बड़ा मोटिवेटेड रखती, खुद ही मोटिवेट कर लिया. हाँ, और उसके अलावा मुझे होता था रात को, क्योंकि जब आप सोने लगते हैं तो आप बहुत थके हुए होते हैं, बहुत थके हुए होते हैं. तो उस टाइम में अपने आप को रिलैक्स करने के लिए क्या करती थी, बड़ी एक मैं, मुझे फ्रेंड्स सीजन है, मुझे वो बहुत पसंद है, उसकी कोई भी एपिसोड निकाल के देख ली. उसके अलावा मैं कपिल शर्मा शो कोई भी निकाल के देख लेती थी और खूब हंसती थी. दिस इज वेरी नाइस, दिस इज वेरी नाइस. सो बेसिकली यू आर टेलिंग पीपल कि अगर आपने जो है वो घंटा दो घंटा 12 घंटे लगा लिए एंड यू हैव अचीव्ड योर टास्क, इट इज ओके टू वॉच कपिल शर्मा, ठीक है? टोटली ओके टू वॉच. It is totally okay to watch Monica. Yeah, it's totally okay to watch anything that gives you some kind of pleasure or peace, or you feel at least okay with yourself. Yeah, time to unwind is very important. So, so Bhiana, to put it in that way, she had a very nice timetable. So, Shazra, Nida, did you have timetables? Nida, please. Timetable? Haan, Nida. इस तरह का था कि मेरे टारगेट्स थे, मंथली टारगेट था, और मैंने अपने आप को टाइम टेबल के अकॉर्डिंग नहीं किया, टाइम टेबल को अपने अकॉर्डिंग कर लिया था. बिकॉज मैट्रिक में, एपीएससी मैंने मैट्रिक किया था, वहां पर मेरे प्रिंसिपल ने हमें एक बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी बताई थी. तब से लेकर अब तक थ्रू आउट एकेडेमिक्स जब भी एग्जाम्स होते थे, आई फॉलोड दैट स्ट्रेटेजी. वो ये थी कि एक मंथ का मैं चार्ट बना लेती थी और जितने भी नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स हैं उनके कॉलम्स बना लिए, टॉप पे सब्जेक्ट्स लिख लिए, लेफ्ट साइड पर डेट्स डाल दी और पूरे मंथ का, और जिस दिन जो सब्जेक्ट पढ़ा उसको मैं टिक कर देती थी और साथ लिख दिया ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया छोटा सा. आफ्टर अ वीक और आफ्टर अ 2 वीक्स जब अगर किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट पे क्रॉस लगेंगे तो वो मेरे लिए एक अलार्मिंग होता था कि व्हाई एम आई इग्नोरिंग दिस स्पेसिफिक सब्जेक्ट. इसके भी उतने ही मार्क्स हैं, इसके भी उतने ही मार्क्स हैं, ऑल्दो कि ये सब्जेक्ट इजी है. जैसे कि बिजनेस एड था, वो मेरे घर की मूली, उसको समझें, घर की मुर्गी थी, बिकॉज मेरा वो एमफिल था, मैंने उसको बिल्कुल टच नहीं किया. लास्ट में जब मैं उसको पढ़ना स्टार्ट करना शुरू किया तो वो आपको पता ना कि कांस्टेंट आपकी रीडिंग थी, आप इसकी पॉलिटिक्स की थी, करंट अफेयर्स की थी, सारी वो चीजें थी. जब मैंने उसको पढ़ना स्टार्ट किया, मैं मेरे ऊपर एक एक्सट्रीम पैनिक अटैक हुआ. मेरे फ्रेंड्स देख रही होंगी, उस दिन अकेडमी में मैं गुम हो गई. मैं एक रूम में जाके बैठ गई एंड आई स्टार्टेड क्राइंग कि यार ये क्या हो रहा है, मैं सारी चीजें कर चुकी हूँ और जो मेरे घर की मुर्गी है मैंने उसको इतना इग्नोर किया. मुझे
घर की मुर्गी मॉन्स्टर बन गई ना एग्जैक्टली थोड़ा सा वो अपना कैथारसिस किया, फिर थोड़ा सा वो यू नो आप थोड़ा सा रो लें, किसी के साथ शेयर कर लें, तो अंदर की वो सारी चीज आपकी वो फ्रस्ट्रेशन आपकी सारी वॉल्व हो जाती है. देन मैंने कहा नहीं, यू कैन डू इट इन विद इन 2 days, क्योंकि मैंने उसको सिर्फ 2 दिन दिए थे. मैंने उसको समझा था ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, 2 days दिए एंड इन फैक्ट आई डिड इट इन 2 days. बस वो स्टार्ट का थोड़ा सा वो फियर आ गया था. तो ऐसी चीजें थी जो चीजें इग्नोर हो रही होती है उनको भी इग्नोर नहीं किया. लाइक इस्लामियात, हम नॉर्मल इस्लामियात को इग्नोर कर देते हैं लेकिन उसमें भी फेलियर रेशो बहुत ज्यादा है. I would like to cut you short just for a second. 2019 की जो एग्जामिनर रिपोर्ट है FPSC की, दिस इज समथिंग दैट आई कोट अ लॉट. उसमें सबसे ज्यादा मीडियोकर परफॉर्मिंग सब्जेक्ट जो है वो इस्लामियात को डिक्लेयर किया गया है. नंबर वन. नंबर टू ये कि वो कहते हैं कि रिपीटिशन, एवरीथिंग इज द सेम, देयर इज नो इनोवेशन इन एनी ऑफ द पेपर्स. एंड ट्रस्ट मी एज अ टीचर, फॉर मी सबसे ज्यादा डिफिकल्ट जो है वो मेरे लिए एक ही तरह के रिगर्जिटेटेड पेपर्स चेक करना होता है. एंड इफ आई सी अ डायग्राम तो भाग के मैं कहती हूँ ओके गुड वेरी नाइस आई वांट टू चेक दिस, मुझे मजा आ गया इसको देख के क्योंकि इट्स समथिंग डिफरेंट. तो ओके सिंस आई हैव डाइग्रेस्ड, ठीक है. सो निदा के लिए जो है वो ये है कि शी हैड अ टाइम टेबल, अ मंथली वन, बेसिकली टिक मार्किंग ऑफ ऑल ऑफ द सब्जेक्ट्स. एंड शी ऑल्सो हैड अ मिनी पैनिक अटैक इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन आई गेस कि वो उनका माशाल्लाह से बहुत अच्छे से निकल गया. सो शज़ा, यू सेड कि यू हैड अ वेरी फ्रेगमेंटेड स्टडी स्केड्यूल, ठीक है. उसमें भी कोई टाइम टेबल था कि बस यू जस्ट वेंट विद द फ्लो? नहीं नहीं टाइम टेबल था. ऑर्गेनाइज्ड होना इज वेरी इंपॉर्टेंट, चाहे आप वो थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड हो या इतने ऑर्गेनाइज्ड हो जितने सोबी और निदा है. माशाल्लाह माशाल्लाह. लेकिन ये कि ऑर्गेनाइजेशन टेक्स यू अ लॉन्ग वे और आपको यू हैव टू सेट सर्टेन टारगेट्स. अगर आप टारगेट्स नहीं सेट करते फिर तो कुछ नहीं है ना, कि आपको पता ही नहीं. अच्छा देख लेंगे. तो आई यूज टू हैव टारगेट्स ऑफ के मैंने 6 दिन लगाने हैं और ये सब्जेक्ट खत्म कर लेना है, या मैंने 4 दिन लगाने हैं ये सब्जेक्ट खत्म कर लेना है, इस तरह करके टारगेट्स थे. तो वो फिर ये होता था कि उसमें अगर एक दिन थोड़ा पढ़ लिया तो ये पता था कि अगले दिन ज्यादा पढ़ना है और चौथे दिन पे इसको खत्म करना है, कंक्लूड करना ही है. तो इस तरह के टारगेट्स होना बहुत जरूरी है. और ये कि एसे के लिए और प्रेसी के लिए सुबह रोज टाइम निकालना थोड़ा थोड़ा करके, और न्यूज़पेपर के लिए रोज टाइम निकालना, इस तरह वाली ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है. और उसके बगैर मेरा ख्याल है कि मुश्किल हो जाता है बहुत ज्यादा, कि गोइंग विद द फ्लो. और इस फ्लो में आपको पता भी नहीं चलता कब यू आर देयर इन फेब्रुअरी और एग्जाम सर पे. ओके सो आपको कहा जाता है कि एक्सट्रानियस मटेरियल थोड़ा सा पढ़ना है आपने, सम काइंड ऑफ बुक, समथिंग दैट एनहांसेस योर mental capacity to understand how the world works, ठीक है. So did you guys read something like that or you were just syllabus oriented till your exam? नहीं, so I would start with एक सेकंड में पहले डिवाइड कर लूँ. First Shazra, then Nidha, then Sophia. Yeah, that is like एक. So I'll repeat the question again. Any extraneous material that you read during or before your exams, before your exam preparation, during your exam preparation? Or did you just stick to the syllabus till the end? अच्छा, इसका ये मेरे जो था प्रेपरेशन वो सारी इसी तरह की थी कि कोई एक किताब नहीं थी या कोई एक नोट्स नहीं थे जिनके ऊपर मैं पढ़ रही थी, या कोई एक टीचर, क्योंकि अपार्ट फ्रॉम इंग्लिश मैं किसी टीचर के पास गई नहीं थी. बाकी सिलेबस, बाकी सारा जो कोर्सेस थे वो मैंने खुद ही से पढ़े थे. तो उसमें मुझे था कि मैंने वो नहीं पढ़ना जो बाकी किताबों में लिखा हुआ है और जो सब लोग पढ़ रहे हैं. तो उसमें बस आप देखते हो, आप एक साइड पे अपने सिलेबस रखते हो और फिर आप टॉपिक वाइज जो है वो पढ़ते जाते हो जहां जहां से आपको मटेरियल मिले. अब तो इट्स वेरी इजी, कन्वीनियंट बहुत ज्यादा हो गया. पहले लोग बताते हैं हमने इतनी इतनी किताबें पढ़ी, अब आप 2-3 लिंक्स खोल लेते हो, 2-3 टैब्स खोलते हो. एक टॉपिक को अगर आप 2-3 जगहों से पढ़ लो तो आपके पास इतनी होलिस्टिक इन्फॉर्मेशन उसके बारे में आ जाती है कि आप उसको किसी भी एंगल से अप्रोच कर सकते हो. तो वो बहुत, मेरा ख्याल है कि वो किताबों से पढ़ना भी, कुछ लोगों के लिए किताबों से पढ़ना आसान होता है, लेकिन आप किताबों से पढ़ो, बेसिक आइडिया लो, लेकिन उसके ऊपर बिल्डअप करो. ये नहीं है कि वो जो उसमें लिखा हुआ है उसी को बस याद कर लो और दैट्स अबाउट इट. अपनी अप्रोच को और अपने माइंड को थोड़ा मल्टी डायमेंशनल करने की जरूरत होती है इसके अंदर, वो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सही. तो इसका मतलब है कि बेसिकली यू योरसेल्फ फेल्ट दैट कि अ बुक वुड रिस्ट्रिक्ट द अमाउंट ऑफ नॉलेज दैट यू गेनिंग,
Yes, it was much better for you to go online and then surf a particular topic, read about it and absorb it from there. So, Nida, did you have any reading material during your exam? Some, a book or something like that? I often recommend 21 Lessons from the 21st Century and a couple of other books to enhance your worldview as well. So, did you read something like that or did you go the same road as Shazra did? मेरी जो रीडिंग हैबिट थी वो स्टार्ट से मैंने बताया 8th क्लास से नसीम हिजाजी मुझे पसंद आ गए थे उनकी सारी बुक्स पढ़ी थी उनकी एक्सपेडिशन थी इस्लामिक हिस्ट्री से रिलेटेड वो इनफैक्ट मुझे अभी इंटरव्यू में भी काफी वो चीजें रिकॉल हो गई ये मेरे साथ एग्री करेंगी कि जो पैनल था एफपीएससी का उनको बस हिस्ट्री से प्यार हो गया था सो वो चीजें जो मैंने उस दौर में पढ़ी वो मेरे माइंड में थी काफी तो व्हेनेवर आई यूज्ड टू स्टडी द मटेरियल तो वो मेरे लिए चीजें नई नहीं थी वो सारी चीजें रिकॉल होती थी और मेरा ज्यादातर उर्दू से रिलेटेड ही था जैसे मैंने शवाक अहमद को पढ़ा सारा उनको पढ़ा इसके अलावा वासिफ अली वासिफ को पढ़ा नसीम हिजाजी को पढ़ा ऐसी और ज्यादातर इसी से रिलेटेड बुक्स थी इंग्लिश लिटरेचर मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ा ऑनेस्टली स्पीकिंग एक ही इंग्लिश लिटरेचर की बुक पढ़ी थी बिफोर प्रिपेयरिंग फॉर सीएसएस और वो एक नॉवल था काइट रनर नॉवल था और एक अल्केमिस्ट बुक थी तो जब मैंने स्टार्ट किया सीएसएस का तो जो एफपीएससी की रिकमेंडेड बुक्स थी उसमें से एक या दो बुक्स ली बाकी बुक्स मेरे टीचर्स ने मुझे बताई जो मास्टर्स की बुक्स थी और ग्रेजुएशन की बुक्स थी क्योंकि वो बुक्स थी वो स्टार्ट से आपको फ्रॉम द वेरी बेसिक डेफिनेशन इवन पॉलिटिकल साइंस की डेफिनेशन से स्टार्ट एबीसी से स्टार्ट किया तो उन्होंने मुझे क्रैक से स्टार्ट किया क्योंकि वो खुद एमफिल हैं अपने सब्जेक्ट में मास्टर्स हैं तो उन्होंने मुझे डेप्थ ऑफ नॉलेज देने की कोशिश की और वो जब भी स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं वो यही कहते हैं कि यू शुड गो फॉर अ सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इन ऑर्डर टू परसू फॉर डेप्थ ऑफ नॉलेज जो आपके लिए एक डिफरेंस क्रिएट करेगा एक सुपरफिशियल नॉलेज से बेहतर है कि आप एक अच्छा डीप डेप्थ नॉलेज लें सो यही मेरी बुक्स थी जो मैंने अभी तक पढ़ी ओके ऑलराइट सो सोबिया डिड यू रीड एनीथिंग लाइक दैट जी मुझे लगता है कि दोनों चीजें आपकी ना साथ साथ चलती हैं कि आपकी बुक रीडिंग भी चलती है साथ और आपकी वो जैसे शजरा ने बात की कि आप में ही आप अगर आपने अपने पेपर को दूसरों से डिफ्रेंशिएट करना है तो उसके लिए आपको एक्सटेंसिव रीडिंग करने की जरूरत है लेकिन वही बात आ जाती है इट्स बेटर टू स्मार्ट वर्क रादर देन हार्ड वर्क तो उसके लिए आप सारी सारी बुक्स नहीं पढ़ सकते आप एक जो आपका सिलेबस आपके सामने है आप टॉपिक लिखें और आप डिफरेंट टैब्स खोलें और आप वहां से रीडिंग करते जाएं देखते जाएं जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है अपने नोट्स बनाते जाएं नोट्स मेकिंग इज द की आपके अपने हैंड रिटन नोट्स होंगे तो उसको पढ़ने में आपको बहुत आसानी होगी बनिस्बत इसके कि आप कोई बुक पढ़ रहे हैं उनको हाईलाइट कर लें या वो चीजें बहुत मार्केट से ले रहे हैं या अपने फ्रेंड से ले रहे हैं बिल्कुल YouTube पे आपको बहुत कुछ मिल जाता है इतने अच्छे अच्छे चैनल्स हैं जैसे द वाइट साइड है उसने मुझे बहुत हेल्प आउट किया उसने आईआर के लिए बहुत अच्छा चैनल है द वाइट साइड इंटरेस्टिंग मतलब बड़े जो है वो आई थिंक बड़े मजेदार अंदाज में जो है वो सारी बिल्कुल बिल्कुल और उसके अलावा जो है मुझे कुछ एक है मुश्ताक अहमद महिंद्रो उनकी वीडियोस वो बहुत अच्छे है और एक मैंने इंटरनेशनल रिलेशंस की एक्चुअली जो मैंने हेनरी नाउ की बुक का जिक्र किया है तो वो एक्चुअली मैं ऐसे यूट्यूब वीडियोस बहुत ज्यादा देखती थी क्योंकि जब आप पढ़ पढ़ के थक जाते हो ना तो मेरा ख्याल आप वीडियो देख लो सुन लो एक आपको विजुअल रिप्रेजेंटेशन भी मिल रही होती है आप सुन भी रहे होते हो और एक आप लिख भी रहे हो तो तीन चीजों से आपका वो हो रहा तो वो चीज आपको ज्यादा याद रहती है वहाँ एक शाम जान बट की एक वीडियो चल रही थी थेरीज एप्लीकेशन की तो उन्होंने हेनरी नाउ की बुक रिकमेंड की मैं आपको बताई थी 15 डेज पहले मुझे पता चली और मैंने वो पढ़ छोड़ी एंड दैट हेल्प एक तरह से आप ये समझे कि आपकी गैब से मदद हो गई है गैब से मदद बिल्कुल ऐसे ही है और आप लिटरली मतलब कि उन टीचर्स को शायद पता भी ना हो मैंने उनको फॉलो किया है मेरा जब रिटर्न का रिजल्ट आया है मैंने बकायदा उनको पर्सनली मैसेज किया है वो मुझे जानते भी नहीं होंगे लेकिन मैंने उनको एक ग्रेटिट्यूड का मैसेज भेजा है सही ओके सो
आपकी इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए, ठीक है, मतलब आई एम क्यूरियस टू नो कि आप लोगों ने जो है वो किप्स के साथ आपकी एफिलिएशन कब स्टार्ट हुई, व्हेन यू वर स्टडीइंग फॉर द एग्जाम और ड्यूरिंग योर इंटरव्यू? अच्छा, ये किप्स के साथ मेरा तो बड़ा पुराना साथ भी है, क्योंकि एफएससी की जब मैंने प्रिपरेशन की तो एफएससी की भी तैयारी मैंने किप्स से ही की थी. ओके, ऑलराइट ऑलराइट ऑलराइट, सो काफी लंबा ताल्लुक. तो मैं जब डॉक्टर शाहिद से मिली, मुझे पता चला कि वो डायग्नोस्टिक इंटरव्यू करते हैं, वो आपकी पर्सनालिटी के बारे में बताते हैं, तो आपको जरूर जाना चाहिए उनके पास. तो मैं इंटरव्यू, जब रिटन मेरा क्लियर हो गया तो मैं डॉक्टर शाहिद के पास आई और उनको मैंने बताया भी कि आई वॉज इन एफएससी, यहीं से मैंने एफएससी की तैयारी की है. एंड ही वॉज सो हैप्पी कि मैं डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा से हूँ. तो उन्होंने बताया, अपना टाइम भी बताया. और उसके बाद जब ये सारी चीजें आएंगी, वहां पर मेरा फर्स्ट इंटरेक्शन हुआ इंटरव्यू से रिलेटेड डॉक्टर शाहिद के साथ, और मेरा बड़ा लंबा, उन्होंने बड़ा एक्सटेंसिव किस्म का इंटरव्यू लिया था. उन्होंने मेरी एक एक चीज को आइडेंटिफाई किया, मेरी पर्सनालिटी को, मेरे बोलने के स्टाइल को, मेरे नॉलेज को चेक. उन्होंने बहुत डिटेल एक एक क्वेश्चन पूछा. उन्होंने साथ साथ नोट किया जिसका मैंने आंसर नहीं दे पाई, या जो मैंने जैसे भी दिया. इवन उन्होंने मुझे वहां पर एक्सटेम्पोर स्पीच भी करवाई 2 मिनट्स की. आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग, और उन्होंने करवाई और देट वेंट रियली वेल. और वो बहुत खुश हुए, बहुत खुश हुए. और आपको एक मजे की बात बताऊं कि डॉक्टर शाहिद ने मुझे वहीं पे कह दिया था कि सोबिया आपकी पीएस में एलोकेशन हो जाएगी. और उनकी उनकी प्रेडिक्शंस जो है वो दे आर ऑफन प्रीटी एक्यूरेट. तो मैं अब बाद में यही सोच रही थी, मैंने कहा देखे सर ने, मतलब कितना मेरा एक फर्स्ट इंटरेक्शन था और उन्होंने एक मीटिंग में बता दिया कि भी मैं कहां पे लाइक करती हूं. और उसमें खास तौर पर जो सर अशरफ थे, सर अशरफ कुरैशी, उनसे मैंने स्पेसिफिकली उनसे थोड़ी गाइडलाइन ली अलग. के अगेन सोविया का कनेक्शन जो है वो इज गॉन, आई गेस. यस, आई थिंक इट इज गॉन. तो लेट्स गो विद शजरा. सो शजरा, व्हाट इज योर एक्सपीरियंस विद किप्स एंड हाउ लॉन्ग हैज योर एसोसिएशन बीन विद इट एंड व्हाट वुड यू लाइक टू से अबाउट द फैकल्टी एंड द स्टाफ? अच्छा, मेरे किप्स के साथ बहुत ही ब्रीफ सा जो था वो रहा है. मैं पैनल इंटरव्यू के लिए बस आई थी मॉक के लिए, वो भी टू बिल्कुल टूवर्ड्स द एंड, और मेरे इंटरव्यू में बिल्कुल जस्ट अ फ्यू डेज वर लेफ्ट इन दैट. तो जब मैं आई और मैंने पैनल इंटरव्यू दिया तो वो इतना एक, मैं बहुत इजी ले रही थी टू बी ऑनेस्ट. मैं कह रही थी अच्छा सच कोई इश्यू नहीं है और इस तरह मुश्किल नहीं होगा. हाँ, इतना मुश्किल नहीं होगा. लेकिन वो इतना, मतलब वो मेरा ख्याल है, मैं बाकी लोगों को भी अक्सर बताती हूँ कि वो इतना अच्छा एक्सपीरियंस रहा, इतना अच्छा कि वो देयर वर 4 पीपल देयर, ठीक है. एक वो वीडियो लिंक पे थे एम्बेसडर साहब और बाकी 3 सामने थे. उन्होंने इतना इंसाइटफुल इंटरव्यू लिया कि आपको खुद रियलाइज हो रहा था कि कहाँ पे आप लैक कर रहे हो और कहाँ पे आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हो. तो वो इस तरह के इंटरव्यू जहाँ पे आपको खुद अपनी वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स का पता चल जाए और फिर जब कोई और उसको इंडोर्स कर दे जो चीज आपको खुद फील हो रही है, तो वो बड़ा अच्छा, बहुत ही अच्छा इंटरव्यू पैनल था. और उसमें बहुत अच्छा मेरा एक्सपीरियंस रहा और उन्होंने बहुत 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 इलैबोरेट किस्म का मुझे फीडबैक दिया उसके बाद, जिसपे मैंने काम किया और अल्लाह का शुक्र है आई सिक्योर्ड एलोकेशन. सही. तो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस विद द एफपीएससी पैनल, वेरी ब्रीफली? मैं, आई वाज द फर्स्ट वन ऑन दैट डे जिसका इंटरव्यू था, ठीक है. तो गॉड, दैट वाज कैंडिडेट, सो आई वाज अ लिटिल वॉरिड. Yeah, तो, थोड़ा था मुझे, थोड़ा था कि अच्छा ये पहली कैंडिडेट हूँ और मैं पता नहीं जाके मेरे ऊपर ही सारे धाबड़दोस हमले हो जाएंगे या क्या होगा. लेकिन एक दो लोगों से बात हुई और खुद भी फिर आहिस्ता आहिस्ता रियलाइज किया कि बजाय इसके कि उधर बैठे रहना सारा दिन और लोगों का इंतजार करना कि अच्छा अब इसका हो गया, अब इसका हो गया, ऐसा हुआ, इससे बहुत बेहतर है कि सबसे पहले जाओ. और बस मेरी अम्मी बाय गाड़ी में वेट कर रही थी, मैंने कहा बस मैं यूं गई और यूं आई. तो,
यही हुआ था कि मैं अंदर गई हूँ और अंदर मैं गई, बहुत कॉर्डियल, बहुत ही अच्छा सा एनवायरनमेंट था. वो बिल्कुल इंटिमिडेट नहीं, आपको कर रहे, डराने के लिए नहीं बैठे हुए. और बल्कि अगर आपको कोई चीज थी इस तरह की जिसमें उनको लग रहा था कि अच्छा इसको आता है, लेकिन इसको थोड़ा एक दो चीजें थी जो मैं भूल रही थी, जो मुझे पहले हमें याद करके जी अकेडमी में मुझे याद है कि एक टीचर थे, उनसे हम पॉइंटर्स पूछ रहे होते थे कि सर इसके बताएं इसके बताएं, तो वो कहते थे बेटा उस वक्त आपको दो भी याद आ जाए ना तो बहुत है. तो बस ऐसे था कि वहां पे वो बहुत ही ज्यादा आपको फैसिलिटेट कर रहे थे और बहुत अच्छा पैनल था, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस. वाज प्रीटी गुड, इट वाज प्रीटी गुड. आपको खुद पे बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस आता है कि यू आर एबल टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ फोर पीपल एंड यू आर एबल टू कन्विंस देम. इतने ज्यादा एक्सपीरियंस लोग बैठे हुए हैं जिनको आप कन्विंस कर रहे हो अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे, तो ये आपको खुद पे बड़ा एक एम्पावरिंग और लिबरेटिंग किस्म का एक्सपीरियंस होता है. So, Nida, how was your experience with GIFS, and you can detail your association with them and also give us some insight onto your FPSC interview panel. First part of question ka answer karungi. At GIFS, I went to GIFS like Shazra for diagnostic interview. Panel interview maine nahi diya tha, diagnostic ke liye gayi. फरवरी में था स्टार्ट में, और मार्च के एंड में मेरा पैनल इंटरव्यू था, सॉरी एफपीएससी इंटरव्यू था. तो वहां पर जो डायग्नोस्टिक इंटरव्यू था, फर्स्ट ऑफ ऑल तो सर ने काफी मेरे जो स्ट्रेंथ्स थी उन पर बात की, और उसके अलावा जो मेरी प्रोफाइल थी उसके ऊपर काफी बात की. मतलब उनका जो मुझे एक बात अच्छी लगी वो ये थी कि वट एवर यू हैव, आइदर दे आर वीकनेसेस या आपके जो वीक पॉइंट्स हैं उनको वो बाद में हिट किया उन्होंने. और पहले उन्होंने स्ट्रेंथ्स बताई, पहले उन्होंने जो मैंने बिकॉज यहाँ पर हमें सिखाया जाता है कि आप क्वेश्चन का आंसर करने जा रहे हो तो विद इन वन और टू सेकंड्स आपने क्वेश्चन के आंसर को स्ट्रक्चर करना है, और वन टू थ्री बुलेट पॉइंट्स में यू हैव टू आंसर द क्वेश्चन. पहले 5 to 7 or 10 seconds जो टाइम है वही टाइम है जो आपको जो है ना डिसाइड करता है कि जो आपको सुनने वाला लिसनर है वो इंटरेस्टेड है आपके आंसर में या नहीं. तो वो उन्होंने काफी मुझे अप्रिशिएट किया कि यू हैव द एबिलिटी कि आप क्वेश्चन को स्ट्रक्चर कर रही हैं. बट दो तीन चीजें ऐसी थी, एरियाज थे जहां पर उनको लगा कि दीज आर वीक एरियाज, लाइक इकोनॉमी. इकोनॉमी में मैं काफी वीक थी, आई डिड नॉट प्रिपेयर इकोनॉमी पे चीजें. उससे वैसे भी लोगों को खौफ आता है, इट्स लाइक अ बलार्ड टाइप कंसिडर की जाती है. बिकॉज रीजन क्या है, डेली इकोनॉमी की चीजें चेंज होती हैं, वीकली चेंज होती हैं. तो हमारे लिए ये होता है कि एक चीज प्रिपेयर कर ली सो कर ली, एंड में जाके रिवाइज कर लेंगे. तो वो जब कॉन्स्टेंटली चीज चेंज होती है तो हम उससे इतना अवेयर नहीं थे. तो सर ने उस दिन के न्यूज़पेपर का पूछ लिया, एंड मैं तो डायग्नोस्टिक इंटरव्यू के लिए गई थी, मुझे था कि आई डोंट नो पता नहीं क्या पूछेंगे. उन्होंने तो फुल इंटरव्यू पूछ ले लिया, और काफी लंबा कम्प्रिहेंसिव इंटरव्यू था, सारे सब्जेक्ट्स उन्होंने रगड़ डाले, इवन मैं प्रिपेयर भी करके नहीं गई थी. और सर ने लाइक सोबिया एक्सटेम्पोर स्पीच भी करवा ली, और सर ने फिर पूरे अटायर पे भी डिस्कशन कर ली. उन्होंने कहा कि व्हाई यू आर फॉलोइंग दिस अटायर, एजेके में क्या ये स्पेसिफिक फॉलो किया जाता है. मैंने कहा सर आई डोंट नो, आई एम नॉट लिविंग देयर, आई बिलोंग टू देयर बट आई एम करेंटली लिविंग इन सियालकोट फ्रॉम 2 generations. तो मुझे इतना उसका नॉलेज नहीं है, बट दिस इज माई पर्सनल चॉइस. तो सर ने कहा हाउ कैन यू डिफेंड इफ दे आर गोइंग टू आंसर, इफ दे आर गोइंग टू आस्क अ क्वेश्चन ऑन योर अटायर. तो सर ने फिर मुझे कुछ एक दो आयात बताई कुरान की, उसका पूछा, उसका रेफरेंस पूछा. मैंने सर को डिटेल में बताया, सर ने मुझे करेक्ट किया कि दिस इज नॉट लाइक दैट, आपने उसकी ट्रांसलेशन तो बताई है लेकिन उसका मतलब ये बनता है, आप उसको करेक्ट कर ले. और जो एक्सटेम्पोर स्पीच थी उसमें उन्होंने मुझे टॉपिक जो दिया स्मार्टली, उन्होंने टॉपिक क्या दिया, मेरे जो ऑप्शनल सब्जेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन लॉ था उसी के इर्द गिर्द रिवॉल्व करके दे दिया, दैट माइनॉरिटीज आर नॉट, माइनॉरिटीज आर प्रोटेक्टेड बाय कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. तो मैं उसके फेवर में चली गई. मैंने कहा ऑब्वियसली ही इज आस्किंग के माइनॉरिटीज आर प्रोटेक्टेड, तो ऑब्वियसली आई हैव टू स्पीक ऑन इट्स फेवर. एंड में सर ने कहा नो इट्स नॉट लाइक दैट, जरूरी नहीं है कि जो टॉपिक है आपने उसके फेवर में ही करना है या अगेंस्ट करना है, आपने बैलेंस
व्यू रखना है, आपने जो एक एनालिटिकल अप्रोच है वो देखनी है, आपने रैशनल व्यू रखना है, बायस नहीं रखना, आपने टॉपिक देखना है वेदर इट इज पॉजिटिव नेगेटिव फॉर अगेंस्ट कुछ भी है, जो आपको लगता है आपने वो बोलना है, और आपके इर्द गिर्द से जो चीजें एग्जाम्पल्स होती है यू हैव टू कोट देम। सो मेरे लिए वो काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहा और उसने काफी हेल्प आउट किया कि मैं फ्यूचर में जितने भी मेरी इंटरव्यू की प्रेपरेशन थी या और जो मॉक इंटरव्यू थे उसके लिए वो हेल्पफुल साबित हुआ। ओके ठीक है, सो शोभिया फिर से आ गई है, सो नाइस टू सी यू बैक। तो आपका तो आई थिंक आई गेस बिल्कुल वाइंड अप कर चुका हुआ था, ठीक है, सो ऑल्सो वी आर रनिंग अ बिट शॉर्ट ऑन टाइम, सो लेट्स वाइंड दिस अप विद अ फ्यू वर्ड्स ऑफ विजडम, क्योंकि आप माशाल्लाह से आप ऐसी पोस्ट पे पहुंच चुकी हुई हैं कि आपसे जो है वो वर्ड्स ऑफ विजडम लिए जा सकते हैं। सो शजरा, योर कंक्लूडिंग रिमार्क्स रिगार्डिंग योर एंटायर एक्सपीरियंस अपार्ट फ्रॉम द इम्पोस्टर सिंड्रोम, ठीक है, लेकिन ये बताएं कि do you feel as if ke you would be in a position to do some good? Well, Allah ka shukar hai ke I feel ke ab main pahunch gayi hu jahan pe jis cheez ke liye main mehnat kar rahi thi itne saal aur itna time, kyunki itna lamba duration hota hai isme aapne apne aap ko motivated rakhna hota hai and you have to have a firm faith in that ke acha aapne eventually pahunchna hi hai kahin na kahin pe, तो वो बहुत चीज इम्पोर्टेंट होता है। और ये कि ऑब्वियसली आपकी मोटिवेशन इस तरह की होती है, मेरी मोटिवेशन थी कि एक वही जो शुरू में बात हुई कि एक ये वो बिचारी वाली अप्रोच मैंने चेंज करनी है कि भाई हाँ बिचारे नहीं है हम, क्या हो गए, ठीक है, हम बिल्कुल बेचारे नहीं है, नो नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल, एब्सोल्युटली नॉट, हाँ जी, तो वो एक मोटिवेशन थी, पेरेंट्स की सपोर्ट बहुत ज्यादा थी, तो वो एक था, ऊपर से एक ये बहुत ज्यादा हमेशा से मुझे चीज थी कि क्योंकि हम थोड़े प्रिविलेज्ड हैं इस सोसाइटी के अंदर तो हमने इनको कुछ ना कुछ वापस देना है, ठीक है, कुछ ये हाँ इतने सेल्फिश होके हम नहीं बैठ सकते कि हम सारा कुछ यहाँ से ले लें और वापस कुछ ना दें, तो कोई ना कोई रिटर्न आपका बनता है सोसाइटी के अंदर, तो ये कि अल्लाह का शुक्र है अब वहां पहुंच गए और अब फील हो रहा है कि इंशाल्लाह ताला अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और लोगों को सर्व करने की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, तो इंशाल्लाह अल्लाह सीधे रास्ते पे चलाए रखे, और इंशाल्लाह वी हैव हाई होप्स ऑफ यू। सो निदा, आपके लिए जो फ्रॉम यू योर वर्ड्स ऑफ विजडम एंड व्हाट डू यू प्लान ऑन डूइंग, व्हाट इज गोइंग टू बी योर वे ऑफ वॉकिंग थ्रू लाइफ दैट इज a bit difficult for women in general. Also, one more thing, कि आप लोग जो है वो in conclusion, सारे बारी बारी मुझे ये भी बताइएगा कि one liners for students to take into consideration whenever they're preparing for the exam. तो निदा, first of all, आपके words of wisdom and then your one liner on how to prepare for this exam. At a post of assistant commissioner in a group of administrative service which is considered as interactive people at grassroots level, मैं इसको बहुत बड़ी जिम्मेदारी महसूस करती हूँ और इसको एक चैलेंज के तौर पे लेती हूँ, because the day when I heard the news के अल्हम्दुलिल्लाह by the grace of Allah ये group मुझे मिल गया जो एक ख्वाब हुआ करता है, मैं तो ये मुझे तो ये था कि पता नहीं क्लियर होता भी है या नहीं, और इतनी बड़ी सक्सेस मिली, सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा किया, शुक्राने के नफल अदा किए, उसके बाद एक जिम्मेदारी का एहसास हो गया मेरे जहन में, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का वो वाक्या याद बार बार रिवॉल्व कर रहा था, अभी तक कर रहा है, जब उन्हें खिलाफत की ऑफर की गई, जब उन्हें कहा गया तो ही रिफ्यूज, ही सेड कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मैं इसका अहल नहीं हूँ, तो इतने बड़े इंसान होकर जब उन्हें इतनी बड़ी जिम्मेदारी से खौफ आता तो मुझे एक तरह से खौफ आ रहा था कि क्योंकि जब आप इस तरह के के सारी चीजें साथ साथ चलती हैं, बहुत से डिपार्टमेंट्स में पॉजिटिव्स हैं नेगेटिव्स हैं अप्स एंड डाउन सब आता है, सो फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे आई एम डिसाइडिंग एंड आई प्लेज टू अल्लाह के जब भी जैसे ही सर्विस स्टार्ट होगी सर्व करना है फॉर द पीपल और किसी भी इलिसिट एक्टिविटीज में खुद को इन्वॉल्व नहीं करना जहां तक हो सके और जहां तक नहीं भी हो सके वहां भी करना है, दिस इज द फर्स्ट थिंग, क्योंकि ये हमारे ऊपर जिम्मेदारी है, ख्वाबों को पूरा तो इंसान किसी भी तरीके से कर सकता है लेकिन ये आपके ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी है और रियासत पाकिस्तान ने हमें जिम्मेदारी दिया अल्लाह के तवस्सुल से, तो हमें उसे पूरा करना है, दिस इज वन थिंग आई एम के सर्विस में जाके स्टार्ट से एंड तक इसको अपने जहन में रखना है। वन लाइनर क्या है के व्हाटएवर यू वांट टू अचीव यू कैन अचीव,
इफ यू वॉन्ट टू अचीव इट, अगर आप करना चाहते हैं वाकई, कोई दुनिया की ताकत आपको रोक नहीं सकती. एंड ऑनेस्टली ट्रस्ट मी, जितना बड़ा एम होता है उतने बड़े प्रॉब्लम्स, उतने बड़े सेक्रीफाइसेस और उतनी बड़ी मुश्किलात आपका मुंह आपका चेहरा देख रही होती हैं. क्योंकि जब आपके पैगंबर हैं सारे पैगंबरों ने जितनी ज्यादा तकालीफ सही, उनसे ज्यादा किसी ने नहीं सही, और उनसे बड़ा मकाम किसी का नहीं है. तो जितनी ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी है, अपने आप को प्रिपेयर्ड रखें कि मुश्किलात आएंगी और आपने उससे लड़ना है. एंड दिस इज क्रक्स और की टू सक्सेस. माशाल्लाह, वेरी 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 वेल सेड, वेरी वेल सेड निदा. आई कंकर विद यू 110%. सो सोबिया, आपके लिए इन कंक्लूजन व्हाट इज गोइंग टू बी योर वे फॉरवर्ड through this field, through this long journey ahead, okay? And what would be your advice towards students preparing for this exam? सबसे पहली बात तो ये कि बगैर मेहनत के इंसान को कुछ नहीं मिलता. आप जब तक कोशिश नहीं करेंगे आपको वो चीज कभी भी नहीं मिलेगी. अगर आप ये कहें कि सिर्फ दुआएं काम कर देंगी या किस्मत, ये तो किस्मत का एग्जाम है, ये ऐसा नहीं है. जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, वो जैसे एक हदीस की है कि पहले अपना ऊंट बांधो फिर अल्लाह पर तवक्कल करो. तो वो ये तवक्कल आएगा ही तब जब आपकी अपनी एफर्ट उसमें इन्वॉल्व होगी. जब तक आप एफर्ट नहीं करेंगे आपको कोई चीज नहीं मिलेगी. और मिलेगी उस एफर्ट के साथ तवक्कल होना बहुत जरूरी है. मैं अगर अपनी बात करूं तो मैंने, आप एक अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन बिल्ड करे, मैं अल्लाह ताला से मांगती होती थी. और ना मेरी दुआएं ना अक्सर मुझे खुद को बड़ी फनी लगती थी कि अच्छा मैं किस तरीके से मांग रही हूँ. फिर मैं आई फील द सेम कि मांगने का ढंग नहीं आता है लेकिन फिर भी दे देते हैं. लेकिन फिर मैंने कहा जब अल्लाह को दोस्त ही बनाना है तो फिर दोस्तों की तरह क्यों ना मांगे, फ्रेंकली मांगे. और जो जात देने वाली है, जो इतनी बड़ी बड़ी चीजें उसके, वो तो सिर्फ एक पुन कहने की देर है. तो हम उससे बड़ी चीज, हम क्यों छोटी चीज मांगे. तो हम उतना ही मांगे जितनी अल्लाह ताला अता कर सकते हैं. वो तो शायद जो चीज मैंने मांगी वो फिर और भी आगे बहुत कुछ अता करने वाला है. और फिर वो नेता वाली बात कि ये एक लोगों के नजदीक, लोगों की नजर में एक बहुत बड़ी सक्सेस है और लोग इस चीज को, हम भी खुश हैं. लेकिन जब मुझे रिजल्ट का पता चला तो उसके बाद मेरे जहन में सबसे पहली बात ये आई कि ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे कानों पे आ गई है. सही. आपने इतने डाइवर्स लोगों के साथ मिलना है, डिफरेंट सिटीज में जाना है, आपके अल्फाज से, आपके जेस्चर से, आपकी किसी भी बात से किसी की दिल आजारी ना हो जाए, ये आपने अल्लाह को जवाब देना है. आप हुकूमत पाकिस्तान, वही निंदा वाली बात कि आप उनको जवाब दे हैं. आपने, अगर आप अपने मुल्क के साथ सिंसियर ही नहीं है तो ये सिंसियरिटी दिखाने के लिए बहुत ज्यादा आपको मशक्कत की जरूरत है, बहुत ज्यादा हिम्मत भी चाहिए. और एज ए वुमेन तो बहुत ही ज्यादा हिम्मत चाहिए कि आपने क्या करनी है. तो बेसिक पर्पज यही है कि आप मेहनत करिए और खुद पर यकीन रखिए और अल्लाह ताला पर यकीन रखिए. यकीन करें कि अगर आपको जैसा आप गुमान करेंगे वैसा अल्लाह ताला देता है. इस पर तो मेरा ऐसा यकीन हो चुका है ना कि मैं हर किसी को कहूंगी अल्लाह ताला से गुमान करें, जैसी भी मुश्किल हालत अच्छा में करें, अच्छा गुमान करें. सही सही. आप यकीन से मांगेंगे अल्लाह ताला उसे डबल यकीन से आपको देगा. दिस इज वेरी इंस्पायरिंग, वेरी इंस्पायरिंग. इन फैक्ट योर माइंडसेट्स आर व्हाट मेक यू. This is very inspiring. In fact, मुझे खुद थोड़ा सा फील हो रहा है कि I need to change my mindset a bit. So, thank you for that. Thank you for that. So, this is what I really like about these sessions, na? कि एक तो हमें, एक तो number one ये कहा जाता है कि वो बाबू बन गए हैं सारे के सारे, ठीक है, नौकरशाही है, ये है, वो है. तो it is very heartening to see कि you are girls, alright. अभी आप पे बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आने वाली है. तो यू ऑल आर लाइक रियली यंग एंड देन गोइंग ऑन टुवर्ड्स दिस वेरी लॉन्ग एंड हार्ड पाथ आफ्टर गोइंग थ्रू अ वेरी लॉन्ग एंड हार्ड पाथ. इट इज वेरी हार्डिंग. बड़ा मजा आता है कि आप सब भी उतने ही नॉर्मल है या शायद अब नॉर्मल है जैसे हम है. वेरी नाइस टू सी दैट. सो थैंक यू सो मच. यू हैव बीन वेरी वेरी, आई थिंक मुझे बहुत मजा आता है, तो मुझे बहुत मजा आया आप लोगों से बात करके. एंड होपफुली इंशाल्लाह वी आर गोइंग टू सी यू डूइंग ग्रेट थिंग्स इन लाइफ.
Thank you. This is Shazra Saeed, Nida Saman, Sobhya Falak. Or these all have made a small mark on the history of Pakistan. Khas tarah se Sobhya ne. So Sobhya, inshallah, jab bhi main Okada aayi, to aapse zaroor milne aaunga. Preferably before aap academy jaye, to usse pehle to mujhe complex ho jayega. thank you so much. You have been very kind, very entertaining. So to wrap this up, you can leave if you want to. All right, you can end the calls if you want. Nahi, hum aapko sunenge ab. मेरे तो जो है वो basically now I'm going to put forward some features of GIFs, ठीक है? So the session begins from 19th April और अभी आपके पास रमजान के दो दिन मौजूद हैं, तो you can avail a discounted offer. So basically it is for 69,000 rupees, but if you want to avail a discounted offer, you can do that before Eid, ठीक है? You can register yourself and avail a discounted offer. Also we have a very qualified faculty. We have as Sobhya ne to Dr. Shahid ki to bahut tareefe kar diye, so that is an endorsement of the best kind, theek hai? So we have Dr. Shahid as someone who has extensive experience, more than 25 years of experience running this institution, and also we have the help text, we have our own publications, we have our magazines. So if you are interested in having a platform, or if you're interested in having an academy or an institution that is going to help you step by step to that, you can always go and check out our numbers, our websites, okay? And also we did have this LMS learning app during the pandemic, okay? So distance learning, online classes, that is something that we also have some kind experience, okay? So in conclusion, I would like to say कि एक तो नंबर वन, मुझे तो आप लोगों को देख के बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि दीज ऑल आर ब्राइट हैप्पी फेसेस गोइंग फॉरवर्ड विद अ लॉट ऑफ होप इन देयर हार्ट, नंबर वन. नंबर टू, एज अ वुमन, दिस इज अ विक्ट्री फॉर ऑल ऑफ अस. ये हम सब के लिए एक कामयाबी है कि इफ दे कैन डू इट, ऑलराइट, विद द स्ट्रगल्स दैट दे हैव. टू ऑफ देम डू नॉट हैव ब्रदर्स, ऑलराइट, वन हैज दिस सपोर्ट ऑफ द एंटायर फैमिली बिहाइंड देम. सो दिस डिफरेंट वेज दैट वी कैन मेक अ डिफरेंस is all, it all depends upon us, okay? So with these smiles, with these faces, go ahead and conquer the world, girls. We can run this, we can do this. All right, so this is all from here, from today. This is Gulizara. I'm going to end the session now, so stay safe, all of you. Allah. Allah. Allah.